हेलो दोस्तों, आज हम जानेंगे सिरप के बारे में, जानेंगे उसके डोज और इनके इस्तेमाल। पहला सिरप है साइपॉन। कंपोजिशन इसका साइप्रोहेप्टाडीन, सर्बिटोल, ट्राइकोलिन। डोज इसका इन एडल्ट 5 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 2.5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका एपिटाइट, भूख बढ़ाने में, मेलन्यूट्रिशन को पोषण में, इंक्रीज वेट वजन बढ़ाने में काम आता है। दूसरा सिरप है साफी। डोज इसका बिफोर लंच सुबह खाली पेट 5 ml, आफ्टर लंच खाने के बाद 5 ml, ड्यूरिंग नाइट सोते समय 5 ml। यूज इसका ब्लड प्यूरिफाई, खून साफ करने में, एक्ने मुहासे ठीक करने में, फीवर बुखार में यूज किया जाता है। तीसरा सिरप है डाइजीन। कंपोजिशन इसका अमोनियम हाइड्राइड, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम। डोज इसका इन एडल्ट 10 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका इंडाइजेशन, पाचन में समस्या होने पर, गैस और एसिडिटी होने पर, स्टोमक अल्सर, पेट में छाले होने पर यूज होता है इसका। नेक्स्ट सिरप है डेक्सोरेंस। कंपोजिशन इसका फेरिक अमोनियम साइट्रेट, साइक्लोकोबालामिन, फोलिक एसिड। डोज इसका इन एडल्ट 5 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका एनीमिया, खून की कमी होने पर, लो हीमोग्लोबिन कम होने पर होता है। नेक्स्ट सिरप है एरिस्टोजाइम। कंपोजिशन इसका पेप्सिन, एग एल्बुमिन, कुक स्टार्च। डोज इसका इन एडल्ट 5 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 2.5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका हार्ट बर्न, पेट में जलन होने पर, इंडाइजेशन, पाचन ठीक से ना होना, गैस, पेट में गैस बना लेने पर। नेक्स्ट सिरप है आर्बिटोन। कंपोजिशन इसका आयरन, विटामिन B12, फोलिक एसिड। डोज इसका इन एडल्ट 5 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका एनीमिया, खून की कमी होने पर, लो हीमोग्लोबिन कम होने पर। नेक्स्ट सिरप है जिंकोविट। डोज इसका इन एडल्ट 10 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका इंक्रीज इम्यूनिटी, प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने में यूज होता है। नेक्स्ट सिरप है लिप 52। डोज इसका बिफोर लंच सुबह खाली पेट 5 ml, आफ्टर लंच खाने के बाद 5 ml, ड्यूरिंग नाइट रात में सोते समय 5 ml। यूज इसका जॉन्डिस, पीलिया होने पर, इंडाइजेशन, पाचन ठीक करने में, इम्प्रूव एपेटाइटिस, भूख बढ़ाने में और लीवर प्रॉब्लम में होता है। नेक्स्ट सिरप है नेरी। डोज इसका इन एडल्ट 10 ml दिन में 2 बार, इन चाइल्ड 5 ml दिन में 2 बार। यूज इसका किडनी स्टोन, पथरी होने पर, यूटीआई, यूरिन इन्फेक्शन में, किडनी डिजीज, किडनी की कोई भी बीमारी में होता है।